अच्छा जी, पार्क व्यू में सैलाब आ गया और दूसरे इलाकों में लाहौर में बारिश ने जो ना तबाही मचा दिया। इतनी सुबह से बारिश लगी हुई है और अभी तक बारिश हो रही है। इतना पानी पानी लाहौर में, मुझे 3 साल हो गए और इतनी बारिश मैंने आज तक नहीं देखी जितनी बारिश आज हो गई है। हर जगह पानी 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 खड़ा हो गया। अल्लाह रहम करे। पता नहीं लाहौर में ऐसे क्या मसले मसाइल हैं कि मतलब अल्लाह ताला की तरफ से कोई अज़ाब या नहीं, अज़ाब तो नहीं। खैर बारिश तो रहमत होती है, बट मुझे लगता है लाहौर में कोई उल्टा ही चल रहा है।